और रुख करेंगे मध्य प्रदेश का, जहां मौत का सिरप बैन हो चुका है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से एक बड़ी खबर आपको बता दें। जिले के कोयलांचल में जहरीला सिरप पीने से किडनी फेल होने के मामले बढ़ते जा रहे हैं। बीते 24 घंटे में 3 बच्चों की मौत होने की खबर से छिंदवाड़ा की हर आंख में आंसू छलक उठे थे। मंगलवार को तमिया के जूना पानी की, धानी जमाई की जयूषा और रिधोरा के वेदांश पावर की नागपुर के अस्पताल में मौत हो गई है। जहरीले कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से मौत का आंकड़ा बढ़कर 19 हो गया है। अभी भी 9 बच्चे गंभीर हालत में नागपुर के अस्पताल में भर्ती हैं। किडनी संक्रमण से प्रभावित नागपुर के अस्पतालों में छिंदवाड़ा के 9 और बैतूल के 2 बच्चों का इलाज चल रहा है। और इसी खबर पर विस्तार से जानकारी के साथ संवाददाता साहुल हमारे साथ जुड़ रहे हैं। साहुल, मौत का सिरप मामले में छिंदवाड़ा से भी बड़ी खबर सामने आई है। क्या है पूरा मामला? कोल्ड ड्रिंक पीने से 19 बच्चों की मौत, जब सिरप बैन हो चुका है, बावजूद इसके ये इतनी बड़ी खबर पुलिस प्रशासन पर बड़ा सवाल खड़ा करती है और जो ड्रग कंट्रोल सिस्टम है उस पर भी बड़ा सवाल खड़ा करती है। जी, आवाज आ रही है साहुल? तो मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से मौतों का आंकड़े में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। कोल्ड ड्रिंक का कहर भी देखने को मिल रहा है। बच्चों की मौत शहर शहर देखने को मिल रही है। तो आपको बता दें कि जो मौतों का आंकड़ा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इस आंकड़े के चलते आपको बता दें कोल्ड ड्रिंक कफ पीने से 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। मौतों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। छिंदवाड़ा जिले में घातक सिरप पीने के चलते 19 बच्चों की मौत ने जिला प्रशासन को हिला कर रख दिया है। आपको बता दें कि कोल्ड ड्रिंक सिरप को लेकर के ड्रग कंट्रोल ब्यूरो ने लगातार सख्त हिदायत प्रशासन को दी है कि इस सिरप को पूरी तरीके से बैन कर दिया जाए। बावजूद इसके छिंदवाड़ा जिले से जिस तरीके की खबर सामने आई है उसने सभी को विचलित कर दिया है, परेशान कर दिया है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में, उसके बाद राजस्थान में, उसके बाद बिहार में सब जगह दवाइयों को लेकर के लगातार छापेमार कार्रवाई जो है वो देखने को मिल रही है। लेकिन सबसे ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक सिरप का जो मामला निकलकर सामने आया है वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से निकलकर सामने आया है। न्यूज़ इंडिया ने सबसे पहले इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था और उसके बाद फिर पुलिस प्रशासन के साथ साथ प्रदेश सरकार तक हरकत में आई और उसके बाद डॉक्टर मोहन यादव ने बड़ा फैसला लेते हुए कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के जो मालिक हैं उसको भी गिरफ्तार किया। साथ के साथ जिसने ये दवाई प्रिस्क्राइब की थी उस डॉक्टर को भी हिरासत में ले लिया है। साथ के साथ कई बड़े स्तर पर परिवर्तन की खबर जो है वो सामने आई। तो छिंदवाड़ा ज़िले में जिस तरीके से बच्चों की मौत का ये आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है, प्रशासन पर बड़ा सवाल खड़ा करता है। इसी खबर पर साहुल विस्तार से जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ गए हैं। साहुल, छिंदवाड़ा से जो खबर सामने आ रही है वो बेचैन करने वाली है, हैरान करने वाली है, परेशान करने वाली है। मौतों का आंकड़ा बढ़कर 19 के पार पहुंच चुका है। साहुल, आपको आवाज आ रही है मेरी? साहुल, अनम्यूट कीजिए आप। साहुल, आपका म्यूट है, आप अनम्यूट कीजिएगा अपना जूम लिंक। चलिए आगे बढ़ते हैं खबर में।
और छिंदवाड़ा जिले में घातक सिरप पीने से बच्चों की मौत के बाद प्रदेश भर में हड़कंप मचा हुआ है। इसी के चलते इंदौर जिला प्रशासन हरकत ने प्रदेश के सबसे बड़े दवा बाजार पर सख्त कार्रवाई करते हुए 3 मेडिकल दुकानों से 50 से अधिक सैंपल जब्त किए हैं। इंदौर कलेक्टर शिवम वर्मा के निर्देश पर ड्रग कंट्रोलर विभाग ने कार्रवाई करते हुए दवा बाजार की गुप्ता मेडिकल स्टोर, लक्ष्मी ड्रग हाउस और अन्य दुकान पर कार्रवाई करते हुए 50 से अधिक सैंपल जब्त किए हैं। ये कार्रवाई ड्रग इंस्पेक्टर कमल अहिरवार के नेतृत्व में की गई, जिसमें टीम ने अचानक छापा मारकर जांच शुरू की तो दुकानदारों में अफरा तफरी मच गई। जानकारी के मुताबिक कई दुकानों पर बिना बिल के और बिना बैच नंबर के कफ सिरप रखे पाए गए। अधिकारियों ने संदिग्ध दवाओं के सैंपल लेकर लैब जांच के लिए भेजने की तैयारी की है। तो कोल्ड ड्रिफ्ट कप सिरप को लेकर मध्य प्रदेश में ताबड़तोड़ छापेमार कार्रवाई देखने को मिल रही है। और चलिए बात करेंगे पत्नी, पति और पवन को लेकर के।